जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई वीडियो नए अंदाज के साथ मैं हूं आपके साथ उमर यासीन। आप देख रहे हैं न्यूट्रिशन फैक्ट एंड इन्फॉर्मेशन अबाउट डेली लाइफ। आज हम आपको बताएंगे विटामिन ई के डैमेज, विटामिन ई के नुकसान, विटामिन ई के डिफेक्ट, कुछ भी कह लें। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया कि विटामिन ई के फंक्शन क्या है, विटामिन ई कहाँ से आता है और विटामिन ई कितना खाना सेफ है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि विटामिन ई के नुकसान क्या है। विटामिन ई का सबसे बड़ा और पहला नुकसान ये है कि ओवरटेकिंग ऑफ विटामिन ई कैन इंक्रीज द रिस्क ऑफ प्रोस्टेट कैंसर, कैंसर का बाइस बन सकता है। दूसरा उसमें आ जाता है जी, ओवरटेकिंग ऑफ विटामिन ई कैन इंक्रीज द रिस्क ऑफ डेथ इन मोस्ट पीपल, जो कि मौत का भी सबब बन सकता है।